वेलकम बैक टू ऑल ऑफ यू. टुडे विल स्टार्ट आपके सिलेबस का लास्ट चैप्टर, दैट इज एनवायरमेंटल केमिस्ट्री. सो एनवायरमेंटल केमिस्ट्री को समझने से पहले सबसे पहले आपको पता होना चाहिए व्हाट इज एनवायरमेंट. एनवायरमेंट का मतलब एनीथिंग अराउंड अस, वेदर लिविंग और नॉन लिविंग. ठीक है, सो एनीथिंग around us, living or non-living. जो भी चीजें हमारे चारों तरफ हैं, चाहे वो living हो या non-living हो, they all constitute the environment. And this environment has got certain components. अगर हम कॉम्पोनेंट्स ऑफ एनवायरमेंट की बात करें तो देर आर नंबर ऑफ कॉम्पोनेंट्स. सबसे पहले वी हैव एटमोस्फियर. तो एटमोस्फियर एज यू नो इज द गैशियस एनवेलप. हमारे चारों तरफ जो ये एक गैस की कवरिंग बनी हुई है, दैट गैशियस कवरिंग इज नोन एज एनवायरमेंट. तो एनवायरमेंट मीन्स यू कैन से द गैशियस एनवेलप around us is atmosphere. And this atmosphere have different layers. The different parts of the atmosphere is, the first one is troposphere. Troposphere वो bottom most part है atmosphere का जिसमें हम रहते हैं, जिसकी height है 0 to 11 kilometer. और यहाँ पर mainly gases हैं, nitrogen, oxygen, etc. Clear? It is a most suitable part of environment, of atmosphere for our survival. After troposphere, another layer is stratosphere. Or also known as ozonosphere. अब आपको नाम से ही समझ में हो गया कि ओजोनोस्फीयर मीन्स इट बेसिकली कंसिस्ट ऑफ द लेयर ऑफ ओजोन अराउंड अस एंड इट्स हाइट इज रेंजिंग फ्रॉम 11 टू 50 किलोमीटर. इट कंसिस्ट मेनली ऑफ ओजोन. और आपको पता है फंक्शन ऑफ ओजोन लेयर क्या है, ये हमको प्रोटेक्ट करती है अगेंस्ट द हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेडिएशन ऑफ सन. अनदर वन इज mesosphere or also known as ionosphere. Mesosphere or ionosphere is ranging from 50 to 85 kilometer and it consists of ions like O2 positive, NO2 positive, etc. So as it consists of ions, that's why it is known as ionosphere. And the uppermost part here is thermosphere, where the temperature suddenly rises to very high. Minus, आप कह सकते हैं minus 90 से temperature चला जाता है to around 1200 degree Celsius. इसे it is thermosphere and it ranges from 85 to around 500 kilometer of height. So these are the various layers of atmosphere. The bottom most is troposphere, uske baad is stratosphere or ozonosphere, then mesosphere and then thermosphere. Another component of environment after atmosphere is lithosphere. So lithosphere kya ho gaya? It is all land area. जो लैंड एरिया है दैट इज लिथोस्फेयर. अनदर वन इज हाइड्रोस्फेयर. हाइड्रोस्फेयर विच कंसिस्ट ऑफ मेनली वाटर. द अर्थ सरफेस दैट इज कवर्ड विद वाटर इज हाइड्रोस्फेयर एंड यू कैन से 75% of Earth's surface is hydrosphere.
And last one is biosphere. Biosphere includes all living organisms, whether plants or animals, plus all non-biotic components of environment, like atmosphere, lithosphere and hydrosphere, along with living organism, it constitutes biosphere. Clear ho kya? Theek hai. So that is the case of environment, the various components of environment which you can obtain here. And now we can, जिस पर हमारा सबसे ज्यादा एम्फेसिस है इस चैप्टर को स्टडी करते वक्त, तो नेम ऑफ द चैप्टर इज एनवायरमेंटल केमिस्ट्री. तो एनवायरमेंटल केमिस्ट्री को आप कैसे डिफाइन कर रहे हैं? द ब्रांच ऑफ साइंस विच डील्स विद द वेरियस फिनोमिना अकरिंग इन द एनवायरमेंट. तो अगर आप बात करें एनवायरमेंटल chemistry ki, to environmental chemistry means branch of science that deals with various phenomenon occurring in environment, that is environmental chemistry, right? Aur jab hum environmental chemistry ki baat karte hain, then we have the term pollution. To pollution ka matlab kya ho gaya? It is addition of harmful substances that may be natural or man-made to such a concentration that harms us or harms living organism. Is known as pollution. So hamare environment means atmosphere या लिथोस्फीयर या हाइड्रोस्फीयर या बायोस्फीयर में किसी भी ऐसे सब्सटेंसेस का ऐड होना इतने हाई कॉन्सेंट्रेशन तक कि वो हमारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स को, हमें और प्लांट्स को एडवर्सली अफेक्ट करे और हार्म करे, तो वो प्रोसेस क्या हो गया? दैट इज नोन एज पॉल्यूशन. एंड वाटर पॉल्यूटेंट्स, तो पॉल्यूटेंट्स क्या हो गया? वो सब्सटेंसेस जो हार्म कॉज करते हैं, सब्सटेंसेस कॉजिंग हार्म्स आर नोन एज पॉल्यूटेंट्स, राइट? और यहीं से मिलता जुलता एक और टर्म हम लेते हैं, दैट इज कंटेमिनेंट. तो जैसे आपने कहा था कि जो पॉल्यूटेंट्स हैं वो नेचुरल या मैनमेड हो सकते हैं, लेकिन कंटेमिनेंट्स आर ओनली मैनमेड सब्सटेंसेस एडेड टू
एनवायरमेंट. लेकिन ये ऐसे कॉन्सेंट्रेशन में होते हैं जो हमें ज्यादा हार्म नहीं करते या जिनके प्रेजेंस होने से हमें कोई हार्म नहीं होता, प्रोवाइडेड कि इनके जो कॉन्सेंट्रेशंस है वो कॉन्सेंट्रेशंस मेंटेन रहते हैं. ठीक है, तो ऐसे सब्सटेंसेस को हम क्या बोलते हैं, दैट अ टाइप ऑफ सब्सटेंसेस आर नोन एज कंटेमिनेंट. तो कंटेमिनेंट वो सब्सटेंस हो गए जो एनवायरमेंट में एड होते हैं बिकॉज ऑफ ह्यूमन एक्टिविटीज, बट मे और मे नॉट बी हार्मफुल फॉर द ह्यूमन्स बेस्ड ऑन देयर एडिशन ऑन द अमाउंट. ठीक है, एंड देन इसी से रिलेटेड एक और टर्म दैट थ्रेशहोल्ड लिमिटिंग वैल्यू, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं टीएलवी. तो थ्रेशहोल्ड लिमिटिंग वैल्यू मीन्स इट इज द मिनिमम परमिसिबल अमाउंट ऑफ अ पॉल्यूटेंट जो एक हेल्दी वर्कर एक्सपोज कर सकता है फॉर 8 आवर्स पर डे या 40 आवर्स अ वीक. ठीक है, तो उस मिनिमम वैल्यू को हम बोलते हैं थ्रेशहोल्ड लिमिटिंग वैल्यू. तो थ्रेशहोल्ड लिमिटिंग वैल्यू क्या हो गई, किसी भी पॉल्यूटेंट का वो मिनिमम अमाउंट जो अगर कोई एक हेल्दी वर्कर एक्सपोज होता है टू दैट अमाउंट, आइदर एक दिन में 8 घंटे या टोटल वीक में मिलाकर के 40 घंटे तक, और इसका उस पर कोई एडवर्स इफेक्ट नहीं होता, दैट वैल्यू इज नोन एज लिमिटिंग वैल्यू. और डिफरेंट सब्सटेंसेस के लिए दिस लिमिटिंग वैल्यू हैज अ डिफरेंट वैल्यूज, इनकी वैल्यूज अलग अलग होती हैं. फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें तो फॉर कार्बन मोनोऑक्साइड द थ्रेशहोल्ड लिमिटिंग वैल्यू इज 40 ppm, और कार्बन डाइऑक्साइड के लिए द थ्रेशहोल्ड लिमिटिंग वैल्यू इज 5000 ppm. तो द वैल्यू ऑफ दिस थ्रेशहोल्ड लिमिटिंग वैल्यू चेंजेस फ्रॉम पॉल्यूटेंट टू पॉल्यूटेंट और फ्रॉम सब्सटेंस टू सब्सटेंस, राइट. तो ये इंट्रोडक्शन था आपके चैप्टर एनवायरमेंटल केमिस्ट्री का. इसके और फर्दर डिटेल्स हम लोग डिस्कस करेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में. गुड बाय टिल देन.